तो दोस्तों ब्लॉक को फिटिंग करने के बाद पोर्ट की और पिस्टन की कुछ इस तरह की सेटिंग आनी चाहिए। हमेशा अपनी आरएक्स में जब बोर करते हैं तो टॉप वाला जो एरिया है वो थोड़ा टाइट होना चाहिए, यानी कि। हेलो दोस्तों, वेलकम टू अनफॉरगेटेबल बाइक। तो दोस्तों आज का बहुत ज़बरदस्त टॉपिक होने वाला है। ये मेरी 135 बाइक है जिसको मैंने अभी बस 8 या 9 महीने हो गए रिस्टोर किए हुए, लेकिन इसमें पिस्टन और ब्लॉक की बहुत ज़्यादा साउंड आ रही है। मैकेनिक से डिस्कस करने पर वो बार बार एक ही बात बोल रहा है कि ये बाइक में क्लच का साउंड है, इसके चलते मैंने क्लच बेल भी बदल डाली, लेकिन क्लच बेल बदलने पर भी ये साउंड नहीं गया। मैं ये साउंड भी आपको सुनाऊंगा। तो दोस्तों आपके साथ भी ऐसा हो सकता है, तो आप है ना ये वीडियो पूरा लास्ट तक देखिए, और पूरा डिटेल के साथ वीडियो मैंने बनाया है, तो आप पूरा डिटेल जानकर आपकी बाइक का प्रॉब्लम फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे पहले बाइक की साउंड सुनते हैं। तो दोस्तों ये थी अपने बाइक की साउंड बहुत ही बेकार आ रही है, और एक्सीलेटर ज़्यादा बढ़ाने पर एकदम झिर बाइक कर रही है। तो ये कुछ अलग ही साउंड है। तो पिस्टन के रिंग्स लूज होने की भी साउंड है, साथ में गजन बेरिंग की भी साउंड हो सकती है। तो इसको खोलकर पूरा डिटेक्ट करेंगे और इसको कैसे सॉल्व करना है और चेक भी कैसे करना है, फिटिंग कैसे करना है, पूरा डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। तो दोस्तों मैंने क्लच बेल के लिए बहुत खर्चा कर लिया, लेकिन क्लच बेल की वजह से जो साउंड था वो तो चला गया, लेकिन ये इंजन का साउंड है। लेकिन मैकेनिक मेरी बात सुनने को तैयार ही नहीं है। तो फाइनली मैंने डिसीजन लिया कि मेरी 100 की तरह इसका भी मैं पूरा काम करके अभी सही करूंगा इसको। तो आप भी अपनी बाइक का ख्याल खुद रखना सीख लीजिए, क्योंकि मैकेनिक के भरोसे बैठे तो हमारा सब काम गलत होने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों, और हमेशा की तरह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए, और दोस्तों हो सके तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वीडियो बनाने के लिए बहुत मेहनत लगी है दोस्तों। तो चलिए वीडियो अभी पूरा डिटेल के साथ शुरू करते हैं। प्लग का कलर कुछ ऐसा निकला है दोस्तों। तो दोस्तों इसके हेड को खोलकर चेक कर लेते हैं, और वीडियो बहुत लंबी हो रही है दोस्तों, इसलिए हम मेन पार्ट ही इसमें आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन काम की चीज़ें ही बताएंगे। तो दोस्तों इस तरह इसके हेड की कंडीशन है। हेड बहुत ज़्यादा कार्बन भरा हुआ दिख रहा है, और गाड़ी बस 3000 किलोमीटर के करीब ही चली है, फिर भी बहुत ज़्यादा कार्बन है इसमें। हम इन सब स्पेयर को अभी क्लीन करेंगे। तो अभी ब्लॉक का भी कंडीशन चेक करते हैं दोस्तों। इसके ब्लॉक में देखिए, ये इसका जो BDC यानी कि डाउन पोजीशन में जब ये पिस्टन है अपना, तो इसके ब्लॉडन पोर्ट और बाकी के पोर्ट जो है उससे थोड़ा सा पिस्टन ऊपर आ रहा है। तो पिस्टन जो है पूरा डाउन होने के बाद हमारे सभी पोर्ट्स क्लियर दिखने चाहिए। थोड़े थोड़े पोर्ट्स इसके दबे हुए दिख रहे हैं, तो इसका भी एक सॉल्यूशन है, वो हम करने वाले हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों ये देखिए, इसके ब्लॉडन पोर्ट पीछे वाले पोर्ट तो ज़्यादा ही दबे हुए हैं, यानी पिस्टन थोड़ा ऊपर हाइट लेकर आया है। तो कम से कम 1 सूद या 1.5 सूद का हाइट हो सकता है पिस्टन का, उतना पिस्टन हमारा ऊपर है। और ओरिजिनल कंडीशन में पिस्टन ब्लॉक के साथ इसी तरह से रहता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा चेंज करें तो हमें काफ़ी अच्छी फायरिंग मिल सकती है। तो दोस्तों रिडॉल हमने खोल लिया है। रिडॉल की कंडीशन बहुत ही बढ़िया है। तो रिडॉल को कैसे चेक करना है तो चलिए जानते हैं। रीडवाल के अंदर फूक मारने पर बस इस तरह की साउंड आए तो समझ लीजिए रीडवाल ओके है। तो दोस्तों ये 125 नंबर का पिस्टन है इसमें, और ये 125 नंबर का पिस्टन जो है इसमें होने के बाद गाड़ी जो है थोड़ा हेड में आवाज़ कर रही थी। और ये हमारा स्टॉक ब्लॉक है, इसमें किसी तरह का अभी कोई पोर्टिंग नहीं है, और ये अनस्लीव ब्लॉक है। तो पोर्ट भी बहुत क्लियर और बहुत गुड क्वालिटी के पोर्ट है इसमें दोस्तों। तो इस तरह का हमारा ब्लॉक है। ये अनस्लीव होने के बाद भी इसमें पावर नहीं बन रहा है, जैसा कि 135 में होना चाहिए उतना पावर नहीं दे पा रहा है। और ये दोस्तों पिस्टन जो है ना, ये TKRJ का पिस्टन है। ये देखिए इसमें अंदर TKRJ, और ये मेड इन जापान, ये ओरिजिनल पिस्टन है TKRJ का।
तो अभी इसको हम इसकी रिंग डाल के इसका स्पेस चेक करते हैं सबसे पहले। इसकी एक टॉप रिंग निकाल लेते हैं अभी। टॉप रिंग निकालने के बाद इसको ऐसा फिक्स करना है। ये इसकी बॉटम वाली जो रिंग है उसको भी निकाल लेते हैं, क्योंकि दोनों रिंगों को हमको बारी बारी से चेक करना है। रिंग चेक करने का यही सबसे बेस्ट तरीका होता है दोस्तों। आप भी खुद चेक कर सकते हैं और पता लगा सकते हैं आपकी पिस्टन में रिंग लूज है या नहीं। तो इस तरह दोस्तों रिंग को सेट करके फिक्स कर लेना है और उसके बाद इसको चेक करना है। तो देखिए दोस्तों इसमें कितना गैप आ रहा है। तो दोस्तों इसमें रिंग को फिक्स करने के बाद देखिए इतना, ये जो स्केल है ये मेटल वाली स्केल इसमें जा रही है और वो भी जाने के बाद इसमें अच्छा स्पेस है। तो इतना दोस्तों इसमें गैप है। तो हमारी साउंड की वजह यही है, क्योंकि पिस्टन लूज पड़ चुका है। अब इसकी सेकंड जो बॉटम वाली रिंग है उसको भी चेक करते हैं। तो बॉटम वाली रिंग हम डाउन साइड से चेक करेंगे। ये बॉटम वाली रिंग में हमारी स्केल नहीं जा रही है। ये देखिए इसमें ये स्केल नहीं जाएगी, इसमें सही गैप है। तो इतना गैप मिनिमम होना चाहिए। ये 1 थौ का गैप है, इतना फ्री होना बहुत ज़रूरी है। तो हमारी बॉटम की रिंग तो सही स्पेस दिखा रही है। अभी टॉप वाली रिंग एक बार फिर से चेक करके देखते हैं। ब्लॉक के डाउन साइड में हमने अभी अपर साइड में चेक किया था, तो अभी डाउन साइड में भी चेक कर लेते हैं। तो ये टॉप वाली रिंग थी, तो इसका गैप देखिए। अभी हमारी जो टॉप 1 रिंग है उसमें अच्छा खासा गैप है। तो इस तरह दोस्तों साउंड की वजह ये है। तो ऐसे फाइंड आउट करना है प्रॉब्लम, और सिंपल सी बात है। अभी प्रॉब्लम जो हमने फाइंड आउट किया है इसी की वजह से ये रिंग जो है ये हमको प्रॉब्लम दे रही है। तो अभी हम क्या करेंगे, हमारी ये रिंग बहुत अच्छी आ रही है, तो इसको हम अपर में डाल के चेक करते हैं एक बार, अपर पोजीशन में। ये दोस्तों अपर में एकदम सही फिक्स आ रही है, इसमें कोई गैप नहीं आ रहा है अभी। लेकिन वही अगर इस रिंग को हम बॉटम में डाल रहे हैं तो बहुत अच्छा गैप मिल रहा है। तो ये रिंग अगर अपर में आ जाएगी तो हो सकता है हमारा साउंड चला जाए। तो अपर की रिंग बॉटम में और बॉटम की रिंग अपर में, ये एक्सपेरिमेंट करके देखना पड़ेगा अभी। ये देखिए दोस्तों इसमें स्केल अभी थोड़ी सी जाने से अटक रही है, तो इसमें कम गैप है। तो इस तरह प्रॉब्लम जो है वो फाइंड आउट कर लिया है हमने। अभी इसको पूरा क्लीन करते हैं और इसकी पावर अच्छी बने इसके लिए भी कुछ करते हैं। दोस्तों एक खास बात है, ये देखिए इस ब्लॉक में हम विदाउट रिंग का पिस्टन डाल रहे हैं। तो ये जो पिस्टन है ये मिडल में टाइट है, लेकिन ये पिस्टन जो है वो टॉप में टाइट नहीं है। और टॉप में जो है पूरा आने के बाद ये आर पार निकल सकता है। ये देखिए पूरा निकल रहा है। तो इस तरह पिस्टन जो है बोर सही नहीं किया है। हमेशा अपनी RX में जब बोर करते हैं तो टॉप वाला जो एरिया है वो थोड़ा टाइट होना चाहिए, यानी कि पिस्टन इतना ऊपर आना चाहिए लेकिन वो आर पार बिल्कुल नहीं निकलना चाहिए। बस पिस्टन इतने में ही फंस जाना चाहिए। तो हमारा पिस्टन पूरा आर पार आ रहा है। तो दोस्तों इस तरह पिस्टन पूरा ऊपर नहीं आना चाहिए, और हो सकता है इसी वजह से हमें ये साउंड की प्रॉब्लम और लोअर पिकअप की प्रॉब्लम भी फेस करनी पड़ रही है। तो अभी इसका कुछ सोल्यूशन निकालते हैं। ये हमारी रेगुलर वाली पैकिंग है। हमारा ब्लॉक के ब्लॉडन पोर्ट जो है वो पिस्टन से थोड़े नीचे आ रहे थे, तो हमने ये इसको ड्रॉ कर लिया है। और ये देख सकते हैं आप, थोड़ी जाड़ी थिकनेस वाली ये पेपर है। तो हेवी व्हीकल्स के जो ऑटोमोबाइल शॉप होते हैं वहाँ पे मिलती है। तो इसको जो है हमने ड्रॉ कर लिया है और इसकी हम पैकिंग अभी कट कर रहे हैं। फाइनल कट होने के बाद ये पैकिंग आपको दिखाएंगे, क्योंकि हमको थोड़ा सूद या फिर 1-1.5 सूद इतना अपने को हाइट ब्लॉक का ऊपर उठाना है। तो इस तरह हमारी पैकिंग तैयार हो गई अभी।
और ये देखिए ये पूरा सेम टू सेम मैचिंग पैकिंग है। एग्जैक्ट माप लेकर हमने कट की है कटर से। ये कटर का ब्लेड है और दोनों की थिकनेस देखिए कितना फ़र्क है। ये वाली बहुत जाड़ी है और ये वाली थोड़ी पतली है। जो ये आती है ना पैकिंग में अपने, वो पतली है। तो इस तरह हम इसकी थोड़ी सी हाइट उठा रहे हैं अभी ब्लॉक की। इस तरह ब्लॉक में पैकिंग फिट होगी। ब्लॉक में भी परफेक्ट फिटिंग हो गई है इसकी भी। ये पैकिंग बिल्कुल किनारे पर भी सही है और पोर्ट के अंदर भी सही जा रही है। टॉप में हमने टाइट वाली रिंग जिसमें कम गैप थी वो, और बॉटम में जिसमें गैप बहुत ज़्यादा थी वो वाली हमने अभी नीचे कर ली है। तो थोड़ा अल्टर कर लिया है काम को। तो इसको अभी ब्लॉक में फिटिंग कर दे दोस्तों। हमारा पिस्टन अच्छे से फिट हो गया है और ये भी प्रॉपर टाइट बैठा है। तो देखिए दोस्तों, इसमें इस पोर्ट की जो हाइट है वो पिस्टन से थोड़ी ज़्यादा आ रही। मतलब जो हमारे पोर्ट है, जो ब्लॉडन पोर्ट है, वो पिस्टन से थोड़ा डाउन में आ रहे हैं। इसीलिए हम इसको ये जाड़ी वाली जो पैकिंग हमने तैयार की है वो दे रहे हैं, ताकि पिस्टन इस कंडीशन में थोड़ा सा डाउन में रहे। ये देखिए इस वक्त पिस्टन इस लेवल में होना चाहिए। पिस्टन इस लेवल में रहेगा तो पूरी फायरिंग गाड़ी में बढ़िया आएगी। तो इस तरह दोस्तों ये फिटिंग का काम है। दोस्तों ब्लॉक की हाइट एक्सटेंड करने के लिए हमने ये थोड़ी मोटी वाली पैकिंग बना ली थी, तो उसको अभी फिटिंग करते हैं। तो वो पैकिंग जो है थोड़ी ज़्यादा थिकनेस वाली है, तो इसको अभी हम फिटिंग करने जा रहे हैं। दोस्तों ये हैंडमेड पैकिंग थी, इसको हमने खुद बनाया था। तो ये अभी हमने फिटिंग कर ली है। ये ब्लॉक में कुछ इस तरह से बिल्कुल परफेक्ट फिट हो गई है। इससे हमें एक सूत का कम से कम हाइट एक्सटेंड मिलेगा ब्लॉक का। दोस्तों इसका गजन बेरिंग जो है, ये नया गजन बेरिंग है, ये हम बदल रहे हैं अभी। तो इसको हम नया डालेंगे। दोस्तों ये 125 रुपये का गजन बेरिंग है, तो हम ये रिप्लेस कर रहे हैं। इस नए बेरिंग को हम डाल रहे हैं अभी। हो सकता है पुराने बेरिंग में साउंड हो, तो इसलिए साउंड का कोई चांस ना रहे, इसलिए हम ये नया बेरिंग डाल रहे हैं। तो दोस्तों ब्लॉक की फिटिंग कर ली है हमने। अब देखिए दोस्तों, ब्लॉक की फिटिंग करने के बाद हमारा पिस्टन जो है वो हल्का सा ब्लॉक के मुकाबले डाउन में है। मतलब आधा सूत का अंतर कम है, ये टच करने पर ही पता लग रहा है। हमारा पिस्टन इम्पोर्टेड था, 125 mm का पिस्टन था। तो ये देखिए अभी इसको BDC पर ले जाकर चेक करते हैं। हाइट एक्सटेंड करने की वजह से देखिए ब्लॉक थोड़ा सा आधा सूत ऊपर आ गया है। तो हमारे सारे पोर्ट जो है वो अच्छे से पिस्टन के साथ मैच हो रहे हैं। BDC में सभी पोर्ट्स पिस्टन के पूरा लेवल में होने चाहिए। अब देखिए हर पोर्ट हमारा पिस्टन से मैच कर रहा है। इसी तरह की फिटिंग सबसे बेस्ट फिटिंग मानी जाती है दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह की फिटिंग हो गई है हमारी और सभी पोर्ट्स अच्छे से मैच भी हो गए हैं। ये सब करने के लिए हमको एक पैकिंग देनी पड़ी और हमने पिस्टन को भी चेक किया है तो बढ़िया टाइट पिस्टन चल रहा है। तो अभी दोस्तों इसको पूरा फिटिंग कर लेते हैं और फिटिंग होने के बाद जो है इसकी साउंड में कितना डिफरेंस आया है वो भी आपको चेक करवाते हैं। तो चलिए फिर। तो दोस्तों बाइक की फिटिंग बहुत बढ़िया रही और हमारा जो काम था वो पूरा सक्सेस हो गया है। आप देख सकते हैं 90% इंजन की नॉइज़ कम हो गई है और ये जो 10% बचा कुछ आवाज़ आ रहा है ये आफ्टर मार्केट साइलेंसर का है। तो हम कभी हो सके तो एक ओरिजिनल साइलेंसर लगाकर भी इसकी साउंड चेक करेंगे। तो दोस्तों इस तरह की फिटिंग हमने इस वीडियो में आपके साथ शेयर की है और आप भी इसके ज़रिए अपना प्रॉब्लम फिक्स कर सकते हैं और मैकेनिक के साथ डिस्कस भी कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए और इसी तरह के वीडियोस के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे। तो मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। और दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद, थैंक यू दोस्तों।